हेलो गाइस, हम अभी सो के उठे हैं और अभी जो टाइम हो रहा है 8:20 हो रहा है। आइए अभी बाहर चलते हैं और आपको नज़ारा। ये हमारा आप सफारी कैंप देखिए और ये हमारे प्यारे मकसूद भाई। मैं बताऊंगा आपको मैं इनको मकसूद भाई क्यों बोल रहा हूँ। आइए चलिए, ये देखिए जी। हो गया क्या? ओके, थैंक यू। आइए चलते हैं। ये देखिए, आइए अब हम लोग बात करते हैं, चलते हैं कि बोनफायर कब करेंगे ये। आइए भाई, यहाँ आप लेट तो पढ़ सकते हो। वाह आलीशान, क्या बात क्या बात। ठंड में आपको एक आग यानी कि बोरसी या आप कह लीजिए बोन फायर का आपको सहारा मिल जाए तो ये चीज़ किसी मरहम या दवा से कम नहीं है। ये डीजो अष्ट मेला है वो क्या बात भाई यार। हाँ हाँ।
बोनफायर कर चुके हैं, अब अपन चलेंगे डिनर करने। बोनफायर इंड हो गया। या